गाइस इस वीडियो को कहाँ रह गए वो पेट्रोल आई वीडियो को देख के भाई इसकी हाँ लाई था देखना एक बार मजा आएगा, काफी मजा आएगा वीडियो में। हेलो अरे यार कहाँ से आएंगे जल्दी बाबू। अरे बड़ा खांसी आओ था मेरे उस्ताद। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। अरे वहाँ पहुँच गए रे इतना जल्दी। हाँ बनाई बहुत बुरा यार बाहर हुआ था बाबू। अरे कहाँ गए रे। हाँ बनाई था भाई साहब वो भाई ऐसे पागल हो जाऊंगा भाई। अरे सारे यहाँ कहाँ से आई गए रे अचानक से। तबीयत नहीं ठीक है। तबीयत नहीं ठीक है, दवाई लावे तो यहाँ उड़त है धाए जा नीचे। अरे वो है सीधा हो। अरे कवन मियारी कुदरा चला तो कौन तुम्हारा खांसी हुए रे इतना है भी खांसी। कहीं तो तबीयत नहीं ठीक है तो दवाई ले जाओ ना पागल। अरे कहाँ तो ओ अल्लो है पहुँच गया बाबू। अरे तो कितना उड़त है यार। तू ही बनाई दियो। अरे तो तू ही बनाई दियो। दवाई वाई ले जाओ करी। दवाई वाई ले आवे तो हमें छुट्टी दे दो घरे चला जाही। ओ एकर कौन खांसी होते जा पहले बहुत दवाई ले आओ काम समझा ले हुए। उतर और ऊपर आई गो कौन यहाँ खांसत है। घर हमें छोड़ दो। अरे भाग हम घर जाके ले जाए तो चला जा। छोड़ दो अरे तो नीचे बा पहुँच गया बाबू। चल बाबू चल हम ही छोड़ आई भैया तो चलिए काम नहीं कर। अरे चल भाई साहब वो भाई ऐसे पागल हो जाऊंगा भाई। कहाँ। अरे यार उतर वहाँ कहाँ पहुँच जाते। उतर भाई चप्पल लिया। हाँ चप्पल ले पहन चल कौन साथे कहीं चला जाए। हाँ बाबू तो छोड़ा दी हम। कहाँ गए बाबू। अरे ऊपर कहाँ पहुँच गए हो यार। उतरो देखो खासे ना उतरत का है। अरे बाबू इतना तेज पेड़वा चढ़ी जाता है। उतरो चलो यार तुम्हें इलाज कराई लाई। उतरो यार गोदिया तो लेके जा रहा है। अरे बड़ा भयंकर उड़ा था बाबू। निकलो खासे ना। चलो तुम्हें गाड़ी बैठाई दी तो दवाई हो जाए। अरे हो चलो सार झंझट तो जाए अपन काम देखी। हाँ ऐसा